राम राम करो आज सभी माता बहन भैया को 5 उंगली उठा के राम राम बोलो भाई साहब। दादागिरी में होते नहीं जोरा, एक्शन में घूमते एक्शन में। गंगा गई नहाने, हरिद्वार गई, लोट कैसे लगाई गंगा में भाई। गंगा नहा लो, लोट लगा लो भाई साहब, स्नान कर लो भाई। गोता लगाओ भाई। विदा करने चले जाओ घरवाली को लेवाने।